अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत ये 3 कोटा बच्चे हैं जिसके ओनर है आसाराम भाई जिनके गोट फार्म का नाम है चीता गोट फार्म। और ये तीनों बच्चे 30,000 रुपये में देने हैं दोस्तों, मतलब 10,000 की पट्टी से। और दोस्तों, इनका लोकेशन है कोटा राजस्थान। हमने इनके बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं। आप लोग किसी से 3-4 लोगों से आसाराम भाई के बारे में प्रॉपर वेरिफिकेशन वगैरह करके डील कर सकते हैं, क्योंकि हमारा काम है सिर्फ प्रमोशंस करना दोस्तों, बाकी सारी ज़िम्मेदारी आप लोगों की होती है। और दोस्तों, ये जो बच्चे हैं ये 6 से 7 महीने के बच्चे हैं और वज़न आएगा लगभग 20 केजी प्लस। अंदाज़न वज़न है, वेइंग मशीन पे वज़न नहीं किया हुआ है, तो इस बात का ख्याल रखिए 20 से 25 केजी के दरमियान आ सकता है। और आसाराम भाई से आप लोग व्हाट्सअप पे ही बात कीजिए, क्योंकि इतने सारे कॉल्स अटेंड करना पॉसिबल नहीं रहता है दोस्तों। और आ, अगर आप व्हाट्सअप पे मैसेज करोगे तो आपको प्रॉपर रिप्लाई कर पाएंगे। आपका नाम और लोकेशन और इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सअप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। और अगर किसी का प्लान नहीं है फ़िलहाल इसके लिए, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि किसी को एक अच्छी चीज़ मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड शेयर विथ योर ऑल फ्रेंड्स। अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों, एंजॉय द वीडियो गाइज़।